दोस्तों मैं कहता हूँ सब ठीक होंगे और खैरियत होंगे। तो आज ये व्लॉग बहुत दिनों के बाद आए। तो आपको एक चीज़ बतानी थी, मैंने मुर्गी ली है। तो आप बोले तो मैं दिखा भी देता हूँ। तो ये देखें, अंडों पे बैठी हुई है ये सामने वाली। इसने तकरीबन 11 अंडे दिए, ठीक है। और भाई आज तो पता नहीं कुछ लोगों को पता हो कि मतलब बारिश हो रही है। तो वो इनमें बादल आए हुए, तो तो ना ये देखा क्या अंगूठी भाई, ये रही मेरी बहन। तू भी ऐसा बोलो भाई कहियो। इसको तो बस मौसम एंजॉय करना है। तो भाई हमारे घर में पानी नहीं आ रहा है, तो अब हम बारिश में नहीं जा सकते। तो कोई बात नहीं, और भी बारिश आएंगी, नहा लेंगे। तो मैं तो बैठा हूँ इधर सुकून में। तो अब मैं थोड़ी देर के बाद मिलता हूँ। तो मैं बता रहा था कि बहुत दिनों से बारिश हो रही है और बस सूरज निकला ही नहीं है भाई। अब क्या कर सकते हैं। और भाई मैं बता रहा था कि लड़कियों को तो बस जाना होता बारिश में, बस कैसे भी करके जाना है। मैं तो आगे बस चेयर वेयर उठा के आ गई हूँ, बस चुपचाप बैठ जाओ। बस बारिश होगी, बस बारिश देखते रहो, आपको भी करूँगा। तो बोल रहे तो हैं मतलब वेदर में कि कल भी बारिश पर मुझे नहीं लगता कि मतलब इतनी ज़्यादा बारिश हो तो रही है, पर अब ऐसा नहीं लगता कि मतलब सैटरडे पे हो। तो हमारी छत तो बिल्कुल गीली है और क्या कर सकते हैं। और मेरी सामने बहन भी खड़ी है, ये भी है लोग। तो मैंने पहले कबूतर लिए थे, वो मैंने मतलब हमने जानने वाले को दे दिए थे। उससे हमारे पास मतलब बीमार हो रहे थे, पर बच्चे मर रहे थे। एक बच्चे के हम जो नहीं इधर खाना होता है वो सारा फट गया, इतनी ज़्यादा चोंटियाँ आई थी। फिर दूसरा बच्चा मरा, एक मेरे कबूतर का बच्चा था, बाकी सारे मेरे अब्बू के थे, कुछ मेरे थे। और एक नस्ल थी गिरेबाज, वो मतलब इतना टॉप पे जाता था, इतना ज़्यादा टॉप पे जाता था कि मतलब नज़र नहीं आता था, इतना ऊपर जाता था। तो हमने एक बंदे को दिए, उसने सारे मार दिए, बस गिरेबाज और एक था मतलब खाटाकी नस्ल के ऐसे कुछ, तो वो उसने दिया था। तो वो उसने सारे मार दिए, 2 टाकी मार दिया बचाई और एक गिरेबाज बचाया। और दूसरा जो उसने दिया था उसका नाम हमने रखा था शेरू, क्योंकि वो बहुत शेर था और गिरेबाज तो उससे ज़्यादा था। और एक बार ना पता नहीं क्या हुआ, बाहर थे इधर हमने खोले हुए थे, और जो गिरेबाज है ना वो शेरू से भिड़ पड़ा। वो शेरू को पता ही नहीं था कि मैं किससे भिड़ाऊं। गिरेबाज ने इतना मारा और फिर लायक ही नहीं रहा लड़ने के। एक मेरा कबूतर फेवरेट, उसको मतलब फिरड़ी थी, मतलब नीचे उतरता है ना और उड़ता भी नहीं था, घूम के नीचे आ जाता। फिर हमने क्या सारे बेच दिए, फेवरेट भी मर गया मेरा।
तो सब मर गए। और शुरुआत हुई मेरे कबूतरों में से। फर्स्ट में कबूतर मेरा आया था, वो आया था फेवरेट, और उसके साथ आई थी एक ब्लैक फीमेल। वो उड़ रही थी ऊपर, अचानक से पता नहीं क्या हुआ, उस वक्त अचानक से तेज़ बारिश आई और गिरेबाज उसके साथ उड़ रहा था, क्यों उन दोनों का पैर था, तो गिरेबाज तो उड़ गया उसके साथ। फिर जो फीमेल थी वो गुम हो गई। फिर गिरेबाज एक दिन के बाद आया बारिश में आया, बस चुपचाप बैठा हुआ था। हम बोले अब उड़ नहीं रहा, इतना सामने आ गए। फिर पता चला कि उसके सारे पंख गीले थे, उड़ ना पाए वो। हमने उसको जाके पिंजरे में बंद किया। तो मैंने 3 या 6-7 चूजे लिए थे। एक था मेरा कालिया और दूसरा था बहुत बड़ा था, वो भी काला ही था फुल। मेरे वो दोनों लड़क, एक था मेरे पास ब्राउन कलर का, मैं अपने गांव से लेके आया था। वो कालिया था, वो मैं दुकान से लेके आया था। उसका एक दोस्त मर गया, उसके ऊपर आंख के ईंट गिरी सर पे इधर, वो उठ ना पाए, नहीं आंखें खुल पाए, तो वो तो मर गया 3-4 दिनों के बाद। तो मैंने क्या किया, बस छोड़ दिया। फिर एक मेरे पास था इतना, ठीक है, वो तकरीबन जो मेरा बहुत बड़ा वाला काला था ना, उससे ज़्यादा उम्र थी जो इतना था। उसके हाइट बढ़ी नहीं थी। मैं बोलूँ क्यों नहीं बढ़ रही। फिर मैंने भेजे गांव भेजे, तो ना इतनी बड़ी, मतलब नॉर्मल बिल्ली से बहुत बड़ी, मतलब ये देखिए, ये दीवार है ना, यहाँ से लेकर वो यहाँ तक, इतनी बड़ी बिल्ली, वो भी जंगली वाली, जो जंगलों में रहती है ना, वो वाली। वो भाई बच्चों के पीछे पड़ जाती भाई। तो उसको खा लिया भाई। पता हूँ क्या, इतने बड़े मुर्गे भाई, एडल्ट, वो सारे ले गए। तो मैं ना आपसे आज तो ब्लॉग एंड करता हूँ, तो मिलता हूँ कल आपसे। तो अल्लाह हाफ़िज़।